हेलो गाइस, आज हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। क्या है ये सिलाई मशीन। सिलाई मशीन दिखाओ एक बार। अनबॉक्सिंग कर रहे हो ना आप? यस। चाहिए आप ये क्या है? ये क्या है? ये है मशीन का बॉक्स। मशीन का बॉक्स। इसकी हम आज अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये हमने करने वाले। कहाँ से लिया था? ये हमने लिया था कैंटीन से लिया था। और इसका रेट हम लास्ट में बताया जाएगा आपको। और आरुषि और यांशी के द्वारा इसकी आज अनबॉक्सिंग की जा रही है। चलो खोलो इसको, पहले इसको उठाओ पन्नी हटाओ बेटा। हाँ, ये पन्नी हटाया जाए। ये सब ये लॉक लगे ना, ये लॉक ये लॉक को इधर खोलो। रुको इसको। यहाँ पे भी लॉक है। यहाँ पे भी लॉक है। रुक जाओ। ये लॉक इधर करना पड़ता है। ये ऐसे ना, इस लॉक को इधर से एक इधर को करना पड़ेगा। इसको यहाँ भी लॉक होगा, ये दबा दिया तुम लोगों ने, इधर से करना पड़ेगा। अब इसको उठाओ, आराम से उठाओ, आराम से। ये क्या है? ये इसके वाव, कितना मस्त लग रहा है। ये है हमारी सिंगर कंपनी। देखो भाई, तो खतरनाक है ये। उसको वहाँ रखो। ये क्या है पता है आपको? नहीं, ये है इसका ऑयल डालने के लिए, ऑयल। ताकि इसके पार्ट्स में और ये ठीक है। ये कपड़ा है, अभी चलाना नहीं है। ये देखो मशीन। और इसको कभी जैसे आपके कपड़े फट जाते हैं ना, आपकी ड्रेस है, कोई भी ड्रेस है फट जाती है, तो उसको इससे सिलेंगे हैं। ऐसे घुमाते हैं, फिर ये सिल जाता है पूरा। अच्छा, आपको पता है पूरा? हाँ। अच्छा, ये ऐसे से हिल जाता है। अभी ये क्यों रखा है पापा? पापा ये किस लिए रखा है? ये तो उसका अच्छा, अरे आगे से हट जाओ। ये सिंगर कंपनी, इसमें साथ क्या क्या दे रखा है? ये हैंडल, इसका हैंडल चलाने के लिए। इसको खोलो आप, इसको खोलो। इसको क्या डब्बे में क्या क्या दे रखा देखो। मैं इसके बटन दे रखी हूं। मैं इधर नीचे दिखाओ, इधर नीचे बैठ जाओ आप भी, आराम से करो, आराम से। इसमें क्या इसके अंदर बहुत सारे सिलाई तागे हैं। देखा तागा? ये सब बहुत सारे तागे, तो कितने सारे तागे दिए हैं। और ये क्या है? ये तो इसके ताकि इसमें बदबू ना आए। ये क्या है पापा? पापा ये भी क्या है? इतनी सारी तागे भी दे रखे हैं इसमें तो। और यहाँ पे तो ये भी है। हाँ, ये बटन भी दे रखे हैं तागों को करने में। दो अच्छा, ये व्हाट इज दिस? दे रखे हैं। ये तो कलर है। नहीं, क्या है? क्यूट है। अच्छा, ये तो पेचकस एक बड़ा वाला भी है। बड़ा वाला। और ये भी क्या है? सुइयां इसकी सुइयां होंगी, इसके कुछ बॉडी पार्ट्स होंगे। और हम लोग उसको रख आराम भी से देते हैं। इतनी चीज़ें दे रखी है ना, बहुत सारी चीजें दे रखी है। ये सारी चीज़ें दे रखी हैं। ये देखो गाइस, ये पर्पल कलर मेरा बेस्ट लगा, पर्पल कलर। और मेरा ब्लू कलर का बेस्ट। ये देखो, एक तो ऐसी वाइट धोखो भी दे रखा है, सब कुछ दे रखा है। अब इसको हम लोग रख देते हैं। उसको रखने के लिए उसको उठाओ, पहले उसको निकालो। वहाँ अंदर क्या है? इसको साइड से डालो और इसको बंद करो। इसको बंद ऐसे नहीं होता है, उल्टा लगा दिया। लगा दिया। अच्छा, ये आगे से होता है। ये ऐसे जाके वहाँ फंसाया जाता है। इसको ये हो गया। इसमें हाथ में डालना, हाथ घुमा के हाथ कुछ और है। बस इस सिला के दिखाऊं मेरे को। इसको सिल दूंगा। ये सिंगर कंपनी की मशीन परचेज करी CSG और मैं छुपूंगा इसमें कैंटीन से। और इसका रेट कितना है? ये रेट पड़ा है इसका 10,090 रुपये। और 10,090 रुपये की है जो कैंटीन से। और कितने में पड़ी थी कैंटीन से? 1,00,000। कैंटीन से हमें पड़ गई थी ये 4,600। वो इसे कितना महंगा है। अब कुछ रुपये की है, 4,622 या 23 रुपये की इतनी बड़ी सी और इतना बड़ा सा ये है। हेलो, सिंगर कंपनी की है।
कैसा है मशीन? अच्छा है। इसको हैंडल हटाइए, इसको ऐसे करके सीधा? ऐसे कर, बस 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 इसको ऐसे अभी ऐसे नहीं है, ऐसे रख दो। अब इसको पैक तो कर दिया है आप लोगों ने, इसको अब वो कर दो। इसको करने के लिए पहले इसको अभी रख दो, इसका वो भी रख दो। ये क्या है? ये भी सिंगल कंपनी का ही है। ये है इसका ऑयल होगा ना, इसी का ऑयल होता है, इसमें क्या डालने के लिए होता है ये ऑयल। और हेलो गाइस, ये देखो इसमें छोड़ो इसमें ऑयल है। इसको और इसको फिर से ऐसे बंद कर देंगे। बंद करने के लिए इसको यहाँ से ये हो गया यहाँ से चलो अब इसको रख देते हैं। इसको भी कर दिया। ये क्या है? ये इसका बॉक्स तो बॉक्स है, इसका ही बॉक्स है।